हेलो दोस्तों, आज हम जा रहे हैं पितमास का कंप्लेन है फ्रिज का। जो कस्टमर का कहना है कि ना फ्रिज में लाइट आ रही है ना ठंडा हो रही है। तो चलिए आइए देखते हैं फ्रिज में क्यों ना लाइट आ रही है ना ठंडा हो रहा है। या मैंने फ्रिज को ऑन कर दिया है, ऑन करने के बाद फ्रिज में ना लाइट आ रही है ना ठंडा हो रहा है। तो मैंने फ्रिज का बैक में जाकर पावर सर्किट बोर्ड खोल रहा हूँ। जो पावर सर्किट बोर्ड खोलकर देख रहा हूँ तो यहाँ पे पता मुझे चला है कि इसमें शॉर्ट सर्किट हो रखा है। शॉर्ट सर्किट इसलिए हो रखा है क्योंकि हाई वोल्टेज आने के कारण। तो मैंने कस्टमर का नया पीसीबी चेंज कर दिया। जब भी आप नया पीसीबी चेंज करिए तो कंपनी का ही करिए, मार्केट का नहीं करिए। मार्केट का पीसीबी खराब रहता है, ठीक है। तो मैंने इसका नया पीसीबी का चेंज कर दिया। चेंज करने के बाद जब मैंने इसमें लाइट दिया तो पीसीबी ऑन हो गया और फ्रिज चलने लगा। और देखिए कितना अच्छा ठंडा हो रहा है। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट ब्लॉग में। थैंक यू।